दिस इज CACS श्वेता जैन, आई एम एन एजुकेटर एट HEPM. अभी हम लोग CS एग्जीक्यूटिव का सब्जेक्ट सेटिंग अप ऑफ बिजनेस एंटिटीज एंड क्लोजर के बारे में बात करने वाले हैं, उसके पार्ट बी के बारे में बात कर रहे हैं. एंड इस पार्ट बी में हम लोग कवर करेंगे 35 मार्क्स. यस, यू हैव हर्ड दिस करेक्ट. इस पार्ट बी में हम लोग 35 मार्क्स की प्रिपरेशन साथ में करने वाले हैं. आप लोग अपने घर बैठे बैठे बहुत अच्छे से इस सब्जेक्ट को और इस पार्ट को कवर कर सकते हैं. और आपको बाकी अगर पार्ट्स के बारे में और मैराथन की वीडियोस को जानना है, देखना है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दी हुई है. लेट अस स्टार्ट विद चैप्टर नंबर 30, वेरियस इनिशियल रजिस्ट्रेशंस एंड लाइसेंसेस. सबसे पहला, सबसे बेसिक लेकिन सबसे जरूरी, व्हाट इज अ परमानेंट अकाउंट नंबर? ऑल्सो, हु इज रिक्वायर्ड टू होल्ड अ पैन कार्ड इन इंडिया? Permanent account number is a code that acts in identification for individuals, HUFs and corporates. Corporates के बारे में बात कर रहे हैं तो Indian as well as foreign companies also, especially for those who want to pay income tax compulsorily, you and me can also hold. लेकिन हमारे जो income generate करने वाले businesses है, entities है, individuals है, HUF है, उनको तो ये hold करना mandatory है. Registration under Central Goods and Service Tax 2017 is made compulsory in certain cases irrespective of the aggregate turnover. Explain this. Categories of person who are required to obtain compulsory registration are listed here and below. The person engaged in interstate supply, taxable supply of goods or services or both, inke liye registration mandatory hai. A casual taxable person engaged in taxable supply. A person is liable to pay tax under reverse charge mechanism. Reverse charge mechanism के लिए भी आपका registration compulsory होना चाहिए. A non-resident taxable person engaged in provision or providing taxable supply of services. Yes, NRIs are also included here. A person liable to pay tax under section 95 of the Act. The person liable to deduct TDS, deduct tax at source, को भी हम यहाँ पे include करेंगे. Import service distributor, yes. E-commerce operator who is required to collect tax under section 52. E-commerce operators को भी हमारा जो Central Goods and Service Tax 2017 यानी GST में registration compulsory आ जाता है. A person engaged in supplying goods or services or both through e-commerce operator who is required to collect tax at source. The person engaged in supplying online information and database access or retrieval services from a place outside India to an unregistered person. Also, person engaged in taxable supply of goods or services or both on behalf of another registered taxable person, whether as an agent or otherwise. It must be noted that categories of person covered under compulsory registration are mandatory required to obtain registration irrespective of quantum of turnover. यहाँ पे हम turnover के बारे में बिल्कुल भी चिंता नहीं करने वाले हैं. हम लोग क्या कह रहे हैं भाई, आपका turnover के limit को touch करे ना करे, आपको registration तो compulsory है. Ramesh has purchased a shop in local market of New Delhi and wants to set up a business of electronic goods. वो electronic goods बेचना चाहते हैं. क्या उसके उसकी shop को register करना जरूरी है under Shops and Establishment Act? Also advise him with the procedure. A business owner of a shop or establishment are compulsorily required to get the same registered under Shops and Establishment Act of the state. उस state के जहाँ पे business आपका registered है, वहाँ पे business है rather जहाँ पे. Submit an application in the prescribed form to the local inspector of the area within 30 days of starting any work in shop and establishment. आपको 30 दिन के अंदर apply कर देना है. Name of the employer, owner and name of the manager, if any, has also to be given. Postal address of the establishment. Such other particulars as may be prescribed. It is important that registration certificate has to be prominently displayed at the shop or establishment. दिखना चाहिए है, visible रहना चाहिए. जैसे मैं highlight कर रही हूँ, वैसे आपका shop का registration highlighted होना चाहिए, दिखना चाहिए है. Moving towards the next set of question, Ankush is running a small factory in the industrial area of Pune district. In order to avail various benefits available under laws and policies framed by the central and state governments, उसको क्या करना है? उसकी factory को register करना है as a small enterprise. उसको advice देनी है हमको कि भाई कौन से documents चाहिए होंगे उसको. यहाँ पे हम एकदम crystal clear points के बारे में बात कर रहे हैं. कौन से documents चाहिए होंगे उसको MSME के registration के लिए? बिजनेस का प्रूफ चाहिए हमें, हमें सेल्स और परचेज
परचेज बिल की कॉपीज चाहिए है, देन साथ में पार्टनरशिप डीड चाहिए है हमें फर्म के केस में, एमओए एंड एओए यानी हमारे मेमोरेंडम और आर्टिकल चाहिए कंपनी है तो उस केस में, एंड कॉपी ऑफ लाइसेंसेस एंड बिल्स ऑफ मशीनरी परचेज जो हम लोगों ने इन्वेस्टमेंट करी है हमारे एसेट्स में उनकी भी डिटेल्स हमें देनी है। ये जो एमएसएमई सेक्टर है ये इंडिया को अभी जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम से हम गुजर रहे हैं उसमें बहुत ज्यादा हेल्प कर सकता है इकोनॉमी को रिवाइव करने के लिए। सो दिस गवर्नमेंट हैज बीन ट्राइंग टू फ्रेम लॉट ऑफ पॉलिसीज अबाउट इट। व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द आईईसी नंबर यानी इंपोर्टर एक्सपोर्टर कोड के बारे में आप क्या जानते हैं और कौन एग्जेम्प्ट है, किसको नंबर लेने की जरूरत नहीं है, उससे प्रोसीजरल पार्ट, उसको सरेंडर कब करना पड़ता है, इसका एक हम लोग डिस्कशन देखने वाले हैं अभी। The facility for IEC electronic form or EIEC has also been operationalized. This is with an intention by हमारी government of India क्या कहती है, ease of doing business report. हमको यहाँ पे अच्छा वाला ranking चाहिए इसलिए हम बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं यहाँ पे, और साथ ही साथ में हर permanent account number के against में आपको एक ही EEC IEC मिलने वाला है। Only one IEC is permitted against a permanent account number. अगर किसी के पास में एक पैन कार्ड पे, एक पैन नंबर पे मल्टीपल IEC होंगे तो उसका जो IEC है उसको डिसेबल कर दिया जाएगा, जो एक्स्ट्रा है उसको डिसेबल कर देंगे हम लोग। साथ ही साथ में अगर किसी भी वक्त आपका IEC नंबर घूम जाए, मिसप्लेस हो जाए, तो आपकी जो इश्यूइंग अथॉरिटी है अगर वो सेटिस्फाइड है कि आपका जेन्युइन प्रॉब्लम है तो वो आपको एक डुप्लीकेट कॉपी ऑफ IEC नंबर दे देगी अगर आपने क्या करा है, एफिडेविट साथ में सबमिट किया। तो अगर आपको डुप्लीकेट कॉपी ऑफ IEC चाहिए है तो आपको एक एफिडेविट देना है आपकी अथॉरिटी को और बताना है भाई देखिए गलती से घूम गया हमारा IEC नंबर हमसे, हमको एक डुप्लीकेट इशू कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Whether registration of copyright is compulsory, whether non-registration deprives the owner of his right to bring both civil and criminal action against an offence or infringement. Registration of copyright is not obligatory, compulsory नहीं है but optional है। लेकिन हमने एक्ट्स में बहुत ज्यादा ये चीज देखी है कि भले अगर रजिस्ट्रेशन हो और कंपलसरी ना हो, अगर हम लोग रजिस्ट्रेशन करवा ले तो हम उसके पूरे बेनिफिट्स को यूटिलाइज कर सकते हैं। नॉन रजिस्ट्रेशन डज नॉट डिप्राइव द ओनर ऑफ इट्स राइट टू ब्रिंग बोथ एंड सिमिलर एंड क्रिमिनल कॉपीराइट एप्लीकेट हैज टू बी मेड इन फॉर्म 4 विद प्रिस्क्राइब फी टू द रजिस्ट्रार ऑफ कॉपीराइट। ओके, विच इंडस्ट्रीज कम अंडर द परव्यू ऑफ कंपल्सरी लाइसेंस एज पर न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी 2015, कौन से इंडस्ट्रीज को हम लोगों ने कंपल्सरी लाइसेंसिंग के ब्रैकेट में लेके आया है। एज इन 2015 ओनली 5 इंडस्ट्रीज वर अंडर कंपल्सरी लाइसेंसिंग, कंपल्सरी लाइसेंसिंग के लिए सिर्फ 5 इंडस्ट्रीज है मेनली ऑन अकाउंट ऑफ एनवायरमेंटल सेफ्टी एंड स्ट्रेटेजिक कंसिडरेशन। तीन ये जो पॉइंटर्स है एनवायरमेंटल हाईलाइट कर रही हूँ, एनवायरमेंटल सेफ्टी एंड स्ट्रेटेजिक कंसिडरेशन के बेसिस पे सिर्फ तीन लोगों को हम लोगों ने क्या किया है, तीन पैरामीटर्स पे 5 इंडस्ट्रीज को भी कंपलसरी किया है। डिस्टिलेशन एंड ब्रूइंग ऑफ अल्कोहलिक ड्रिंक्स, सिगार्स एंड सिगरेट्स, टोबैको एंड मैन्युफैक्चरिंग टोबैको सब्स्टिट्यूट्स, इलेक्ट्रॉनिक, एरोस्पेस एंड डिफेंस इक्विपमेंट ऑफ ऑल टाइप्स, इंडस्ट्रियल एक्सप्लोजिव इंक्लूडिंग डेटोनेटिंग फ्यूजेस, सेफ्टी फ्यूजेस, गन पाउडर, न्यूट्री सेल्यूलोज एंड मैचेस, ऑल्सो स्पेसिफाइड हजार्डस केमिकल्स इंक्लूडिंग आइटम्स हजार्डस टू ह्यूमन हेल्थ एंड सेफ्टी। ये जो आप देख रहे हैं सभी के सभी क्रिटिकल और अलग टाइप्स की इंडस्ट्रीज है, इनको हम लोगों ने कंपल्सरी लाइसेंसिंग कर दी है। चलिए अभी देखते हैं मेंटेनेंस ऑफ रिकॉर्ड्स एंड रजिस्टर्स के बारे में। यहाँ पे हमें बहुत सारे प्रॉपर रिकॉर्ड्स ताकि फ्यूचर रेफरेंस के लिए अवेलेबल रहे, ये चीजों के बारे में ध्यान रखना है। सेट द वेरियस टाइप्स ऑफ फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स टू बी मेंटेन बाय द बिजनेस एंटरप्राइजेस, इनकम के रिकॉर्ड, इनवॉइसेस, देन योर एक्सपेंसेस एंड परचेसेस के रिकॉर्ड्स, बैंकिंग रिकॉर्ड्स, एंड लास्ट में हमारे भाई कैश जो हमारा सबसे डेंजरस एरिया होता है कैश के रिकॉर्ड्स भी हम लोग को मेंटेन करने हैं। A private limited company is in the process of dissolution, stops maintaining statutory registers. Company argues that since they are in the process of dissolution, there is no need to maintain. हमें तो कुछ register maintain करने की जरूरत नहीं है। क्या लगता है आपको? क्या करना चाहिए? Company in the process of dissolution has to maintain statutory records until हम लोगों ने क्या कहा है भाई, पूरा completely wind up हो चुके हो, आप process में हो, but ये process complete नहीं हुआ है, तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा? अपने books of records maintain करने पड़ेंगे, और आप लोगों ने अगर नहीं किए, आपकी कंपनी नहीं maintain करी books of record, तो उसको penalize किया जाएगा for non maintenance of such registers and documents।
चलिए एक डिस्टिंग्विश बिटवीन देखते हैं जहां पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं स्टैट्यूटरी बुक्स एंड स्टैटिस्टिकल बुक्स के बारे में। बात करते हैं स्टैट्यूटरी बुक्स के बारे में। तो स्टैट्यूटरी बुक्स वो बुक्स होती है जिनका एज पर द प्रोविजंस ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 मस्ट बी मेंटेन बाय द कंपनीज। कंपल्सरी भाई मेंटेन करना है हमारी कंपनीज को एज पर, यहाँ पे कौन सी एक्ट हमारी आ जाती है, कंपनीज एक्ट 2013। अब इसके अलावा एडिशनल कुछ बुक्स है जो कंपनीज मेंटेन करती है जिसको हम लोग कहते हैं भाई हमारे स्टैटिस्टिकल बुक्स। ये स्टैटिस्टिकल बुक्स मुझे हेल्प करती है अपने अकाउंट्स ऑडिट को और बेहतर बनाने में और इंफॉर्मेशन ड्रॉ करने में बिजनेस में। प्लेस क्या है, स्टैट्यूटरी बुक्स मस्ट बी केप्ट एट द रजिस्टर्ड ऑफिस ऑफ द कंपनी। रजिस्टर्ड ऑफिस जो है आपका वहां पे आपको रखना है। एंड हम लोग क्या कर सकते हैं, जो स्टैटिस्टिकल बुक्स है मे बी केप्ट एट एनी प्लेस अदर देन रजिस्टर्ड ऑफिस ऑफ द कंपनी। यहाँ पे हमको रजिस्टर्ड ऑफिस पे स्टैटिस्टिकल बुक्स नहीं रखनी है। स्टैट्यूटरी बुक्स रखना कंपलसरी है लेकिन स्टैट्यूटरी बुक्स रखना ऑप्शनल है। हमारे ऊपर कोई प्रेशर नहीं है अगर हमें स्टैटिस्टिकल बुक्स मेंटेन करनी है तो। उसके लिए CIF Techno Systems Private Limited is proposed to be incorporated in Bhubaneswar, Orissa under the Companies Act 2013. The company will be holding position or holding company of CIF Holding Private Limited, already incorporated in Brazil under the Company Law of Brazil. The company in Brazil follows The company in Brazil follows financial year 1st January to 31st December of calendar year. Referring to the provisions of Companies Act 2013, state whether the financial year of CIF Techno System can be 1st January to 31st December in order to make it easier to prepare consolidated financial statement. क्योंकि ये हम लोगों का होल्डिंग सब्सिडियरी का रिलेशन आ रहा है और यहाँ पे जो हमारी मेन कंपनी है, जो हमारी होल्डिंग कंपनी है वो ब्राजील में है और उसका जो एक ईयर ऑफ ऑपरेशन है 1st जनवरी 31st दिसंबर, डेफिनेटली हम लोग उस तरीके से कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम इन दैट। लेकिन यहाँ पे हमें अप्रूवल लेना होगा ट्राइब्यूनल का। आफ्टर ऑब्टेनिंग अप्रूवल ऑफ ट्राइब्यूनल यू कैन डेफिनेटली गो फॉर योर फाइनेंशियल ईयर एज 1st जनवरी टू 31st दिसंबर। ट्रू एंड फेयर क्या होता है, चलिए उसका मीनिंग देख लेते हैं। अकॉर्डिंग टू सेक्शन 128(1), एवरी कंपनी शैल प्रिपेयर एंड कीप एट इट्स रजिस्टर्ड ऑफिस बुक्स ऑफ अकाउंट एंड अदर रेलेवेंट बुक्स एंड पेपर्स एंड फाइनेंशियल स्टेटमेंट। भाई वो सारा डेटा, वो सारे बुक्स जो मुझे उस कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट और फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के बारे में जानकारी देता होगा। लेकिन ये जानकारी कैसी चाहिए, मुझे अच्छी चाहिए, सच्ची चाहिए है? तो ये अच्छी और सच्ची जानकारी को मैं क्या कहने वाली हूँ, ट्रू एंड फेयर व्यू कहने वाली हूँ और उसको रखना मैंडेटरी है एट योर रजिस्टर्ड ऑफिस। नेक्स्ट क्वेश्चन सिमिलरली ऑन बुक्स ऑफ अकाउंट, एट विच प्लेस द बुक्स ऑफ अकाउंट ऑफ अ कंपनी आर रिक्वायर्ड टू बी केप्ट एज पर द प्रोविजंस ऑफ द कंपनीज एक्ट 2013। बच्चा आप इसका आंसर जानते हैं, यहाँ पे कहाँ रखना है हमको, रजिस्टर्ड ऑफिस पे रखना है भाई, जो एड्रेस पे हमारा रजिस्ट्रेशन हुआ है उसी एड्रेस पे रखना है। अ कंपनी हैविंग इट्स रजिस्टर्ड ऑफिस इन न्यू दिल्ली वांट्स टू मेंटेन इट्स बुक्स ऑफ अकाउंट एट इट्स फैक्ट्री इन कोलकाता, नो नॉट अलाउड, नॉट ओके। एवरी कंपनी शैल प्रिपेयर एंड कीप बुक्स ऑफ अकाउंट एंड अदर रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स बुक्स पेपर्स एंड फाइनेंशियल स्टेटमेंट एट इट्स रजिस्टर्ड ऑफिस ओनली, यहाँ पे आपको रखना है। आप क्या कर सकते हो, आपके जो रिटर्न्स वगैरह है पीरियोडिकली समलाइज्ड वो अपने ब्रांच ऑफिसर्स में डेफिनेटली भेज सकते हो, लेकिन हमें हमारे रजिस्टर्ड ऑफिस पे तो रखना ही है। इन केस ऑफ ब्रांच बुक्स ऑफ अकाउंट कैन बी केप्ट एट ब्रांच, हाउएवर प्रॉपर समलाइज्ड रिटर्न्स आर रिक्वायर्ड टू बी सेंड पीरियोडिकली टू द ब्रांच ऑफिस टू द कंपनी एट इट्स रजिस्टर्ड ऑफिस और द अदर प्लेस वेयर बुक्स ऑफ अकाउंट्स आर केप्ट। हमें रजिस्टर्ड ऑफिस पे तो डेफिनेटली चाहिए ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अ डायरेक्टर हैज एब्सोल्यूट राइट ऑफ इंस्पेक्शन ऑफ बुक्स ऑफ अकाउंट, कमेंट, लुक्स लाइक अ फिशी क्वेश्चन, लेट्स चेक व्हाट आर कंपनीज एक्ट 2013 सेज। द बुक्स ऑफ अकाउंट एंड अदर बुक्स एंड पेपर्स शैल बी ओपन, बुक्स एंड पेपर्स शैल बी ओपन फॉर इंस्पेक्शन, यहाँ पे हम लोग इंस्पेक्शन के लिए इसको ओपन रखने वाले हैं, एट द रजिस्टर्ड ऑफिस ऑफ द कंपनी और एट सच अदर प्लेस इन इंडिया बाय एनी डायरेक्टर ड्यूरिंग द बिजनेस आवर्स, यस वो चेक कर सकते हैं। इंस्पेक्शन बाय अदर पर्सन्स, यहाँ पे डायरेक्टर्स को तो हम लोग अलाउ कर रहे हैं लेकिन उसके अलावा क्या करना चाहिए हम लोगों को,
अपार्ट फ्रॉम डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनी फॉलोइंग पर्सन कैन इंस्पेक्ट द बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑफ द कंपनी. हमारे रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी डेफिनेटली, आरओसी तो भाई सुप्रीम है हमारे लिए, तो हम आरओसी को तो अलाउ करेंगे ही करेंगे. ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव और ऑफिसर ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट को भी मना नहीं करने वाले है. एंड ऑल्सो हमारा जो है SFIO, योर सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस, उसको लग रहा है कुछ तो गड़बड़ कर रहे हो आप, तो उनको भी हम स्क्रूटनी के लिए अलाउ करेंगे, उनको भी हम इंस्पेक्शन के लिए अलाउ करेंगे हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट. चलिए अभी हम पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा. XYZ लिमिटेड वॉज रजिस्टर्ड इन द ईयर 2014 अंडर द कंपनीज एक्ट 2013. देयर आर एलिगेशंस दैट तीन डायरेक्टर्स के ऊपर एलिगेशन है जो कि मैनेज करते हैं अफेयर्स ऑफ द कंपनी और चोरी चकारी मचा रहे हैं कंपनी के फंड्स के बारे में. द कंपनी हैज नॉट डिक्लेयर्ड एनी डिविडेंड्स ऑन द ग्राउंड दैट कंपनी इज इनकरिंग लॉसेस. Mr. A, who controls 51% share capital of the company, sends a notice to the management कि उसको आना है और books of accounts को verify करना है भाई, क्योंकि allegations है company के against में. क्या हमारा Mr. A करने आके हमारे books of account को inspect कर सकता है? If not, कौन से लोगों को allowed है ये right? Mr. shall not have any right to inspect the books of account even if he holds 51% of share capital of the company. He can inspect books of account of the company only if ध्यान दीजिए, similar provisions are stated in the articles of association of the company. और कौन से लोग हैं जो inspect कर सकते हैं books of accounts को? कौन से लोग हैं भाई हमारे inspect, कौन कौन कर सकते हैं? एक तो हमारा director कर सकता है, director के अलावा हम लोग हमारे आरओसी को अलाउ करते हैं, देन देयर इज सेंट्रल गवर्नमेंट एंड देन देयर इज SFIO, योर सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस को भी हम लोग अलाउ कर देते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन. चतुर जो है डायरेक्टर है होप लिमिटेड का, एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी है और रजिस्टर्ड है कंपनीज एक्ट 2013 में, उसको इंस्पेक्ट करना है बुक्स ऑफ अकाउंट एंड अदर बुक्स एंड पेपर्स ऑफ द कंपनी, क्या वो कर सकता है? ठीक है, पहला क्वेश्चन ये है. और दूसरा क्वेश्चन क्या है कि भाई हमारा जो है एजेंट वो क्या जाके कर सकता है बुक्स ऑफ अकाउंट का इंस्पेक्शन. चलिए रीड करते हैं क्या है. चतुर यानी जो डायरेक्टर है उसको, ये जो चतुर है ये हमारा डायरेक्टर है, हम इसको अलाउ करेंगे. ठीक है, इंस्पेक्ट द बुक्स ऑफ अकाउंट. ही कैन ऑल्सो इंस्पेक्ट द बुक्स ऑफ अकाउंट थ्रू एन एजेंट प्रोवाइडेड दैट देयर इज नो रीजनेबल ऑब्जेक्शन टू द पर्सन चूजन एंड द एजेंट अंडरटेक, क्या बोलता है एजेंट, नॉट टू यूटिलाइज द इन्फॉर्मेशन ऑब्टेन्ड बाय हिम फॉर एनी पर्पस अदर देन द पर्पस ऑफ हिज प्रिंसिपल. यहाँ पे इस इन्फॉर्मेशन को चोरी नहीं करना चाहता है, ये इन्फॉर्मेशन ये अपने डायरेक्टर के लिए ले रहा है, तो उसको भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इन्फॉर्मेशन शेयर करने में. नेक्स्ट क्वेश्चन. Veer is a director in DGA Limited and the company holds 75% shares of MRL Limited. Examining the provisions of Companies Act 2013, advice करिए वीर को क्या वो अपने books of account जो है allow कर सकते हैं हम लोग MRL के inspect करने को. Okay? तो हम लोग कहना है क्या चाहते हैं कि भाई जो डायरेक्टर है DGA में, क्या वो इंस्पेक्ट कर सकता है बुक्स ऑफ अकाउंट दूसरी कंपनी का जिसमें उसके पास में 75% शेयर्स है. एज पर प्रोविजंस एंड एज पर सेक्शन 128(3), द इंस्पेक्शन ऑफ बुक अकाउंट इन रिस्पेक्ट ऑफ एनी सब्सिडियरी ऑफ द कंपनी शैल बी डन ओनली बाय द पर्सन ऑथराइज्ड इन दिस बिहाफ बाय अ रेजोल्यूशन ऑफ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ऑफ द होल्डिंग कंपनी. इसीलिए अगर वीर को इंस्पेक्ट करना है बुक्स ऑफ अकाउंट ऑफ MRL लिमिटेड, तो वहां पे उसको क्या करना पड़ेगा, बोर्ड से एक रेजोल्यूशन लेना पास करवाना पड़ेगा जिसमें बोर्ड वीर को ऑथोराइज करेगा कि जाइए और आप क्या करिए बुक्स ऑफ अकाउंट इंस्पेक्ट कर लीजिए. ओके, ये जो क्वेश्चंस है ना ये बहुत आसान तरीका है टू रिवाइज दिस कॉन्सेप्ट्स एंड आप लॉजिकली सोचना भी चालू कर देते हो कि क्या होना चाहिए. आपका जो दिमाग है वो लाइटनिंग फास्ट स्पीड से चलना चालू हो जाता है. सुरेश, अ मेंबर ऑफ रुचि लिमिटेड वांट्स टू इंस्पेक्ट द बिजनेस द रजिस्टर ऑफ डिपॉजिट्स मेंटेन्ड बाय द कंपनी एज रिक्वायर्ड अंडर द प्रोविजंस ऑफ कंपनीज एक्ट 2013. The company refuses to provide the register for inspection without assigning any valid reason. Referring to the provisions of the Act, examine करना है हमें validity of company's refusal. Also, अगर
इसमें अगर हमारे स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स होते और वो डिमांड करते तो क्या उनको भी हम डेटा नहीं देते थे? अ मेंबर ऑफ द कंपनी इज नॉट एंटाइटल्ड, लिसन टू दिस वेरी केयरफुली, एक मेंबर को हम एंटाइटल नहीं करते हैं बुक्स ऑफ अकाउंट्स इंस्पेक्ट करने का, लेकिन हाँ हमारे जो ऑडिटर्स हैं, स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स हैं, उनको तो डेफिनेटली हम बोलते हैं कि भैया आप आ जाइए करिए, और साथ ही साथ में स्टैट्यूटरी ऑडिटर को ये भी बोलते हैं आप अपनी रिपोर्ट में बताइए क्या हमने ठीक तरीके से बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन किए हैं कि नहीं किए हैं। तो हमारी कंपनी मेंबर को तो मना कर सकती है लेकिन स्टैट्यूटरी ऑडिटर को मना नहीं कर पाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ऑफ अनिल लिमिटेड हैज डिसाइडेड नॉट टू प्रिजर्व द बुक्स एंड अकाउंट्स एंड अदर रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स फॉर मोर देन 5 years ड्यू टू शॉर्टेज ऑफ स्पेस इन ऑफिस। भाई हमारे पास तो जगह ही नहीं है, लेकिन क्या हमारे कंपनीज एक्ट के प्रोविजन ऐसा अलाउ करते हैं? अगर आपके ऑफिस में जगह नहीं है तो भी आपको स्पेस बनानी पड़ेगी और कम से कम आपको 8 सालों तक इन बुक्स ऑफ रिकॉर्ड्स को संभाल के रखना है। आप ये नहीं कह पाओगे कि नहीं अभी मेरे ऑफिस में स्पेस नहीं है मुझे तो नहीं रखना है, 8 सालों तक तो आपको संभाल के रखना ही है। और यही हमारे जो प्रोविजंस है कंपनीज एक्ट के ये कहते हैं, भाई अगर आपके ऑफिस में फिर भी किसी भी कारणवश स्पेस ना हो तो आपको पता है आपको क्या करना है, आपको एक दूसरे जगह पे भी आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स रख सकते हो एंड साथ ही साथ में आपको पूरे प्रोविजंस जो है वो कंप्लाई करने होंगे कंपनीज एक्ट 2013 के। अभी मिलियन डॉलर क्वेश्चन, हु आर रिस्पॉन्सिबल फॉर कीपिंग द बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑफ द कंपनी, व्हाट आर द लायबिलिटीज पोस्ट ऑन दैट इन केस फेलियर हो जाता है, हम बुक्स ऑफ अकाउंट ठीक तरीके से मेंटेन नहीं कर पाते हैं। पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर कीपिंग बुक्स ऑफ अकाउंट कौन से है? भाई हमारे मैनेजिंग डायरेक्टर, ये यूजुअली हमारे KMPs भी आ जाते हैं इसमें, हमारे CFO, एनी अदर पर्सन चार्ज बाय द बोर्ड विद द ड्यूटी ऑफ कंप्लाइंग विद द प्रोविजंस ऑफ 120 दैट इज मेंटेनिंग एंड कीपिंग द बुक्स ऑफ अकाउंट ऑफ द कंपनी। पेनॉल्टी क्या है? If a person responsible for keeping and maintaining books of account fails to comply, तो उस केस में हम लोग imprisonment, जेल में खाना खिला सकते हैं, 1 साल तक वो आपकी जो पनिशमेंट है जा सकती है, और a fine जिसमें 50,000 का fine, लेकिन वो बढ़ सकता है कहां तक, 5 लाख तक। साथ ही साथ में हम लोग imprisonment यानी जेल में खाना प्लस फाइन दोनों का भी पनिशमेंट जो है आपको दे सकते हैं, इम्प्रिजनमेंट अप टू 1 ईयर और फाइन क्या कह रहे हैं हम लोग 50,000 से लेके 5 लाख तक का हमारा फाइन हो सकता है। ओके, ध्यान दीजिएगा बड़ा महंगा पड़ेगा ये। Referring to the provisions of Companies Act 2013, explain whether the company secretary, being a CFO of the company, can be held liable for maintenance of books of accounts of the company. Definitely, आपका जो CS है अगर appointed है as a CFO तो वो भी हमारे लिए liable हो जाएगा, responsible हो जाएगा for maintenance of books of accounts. अभी हम लोग लीगल provisions देख रहे हैं regarding signing off, signature, sign देने वाले हम लोग हमारे financial statements को, और क्या हमारे जो financial statements है वो सिर्फ chairperson द्वारा ही sign किए जाएंगे? The chairperson, when he is authorized by the board or 2 directors out of which one shall be the MD and the CEO, the CFO and this company secretary, if they are appointed and they are there, and also in case of OPC, the financial statements are signed only by 1 director for submission to the auditor for his report. और साथ ही साथ में ऑडिटर की रिपोर्ट जो है हमारे हर फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ में, एवरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ में ऑडिटर्स की जो रिपोर्ट है उसकी कॉपी अटैच की जाएगी, दैट इज एज पर सेक्शन 134(2). लेट्स गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। Adorable Limited, that is a company incorporated under the Companies Act 2013, has on its board 5 directors and a managing director. हमारे पास में 5 directors और एक managing director है. The company has also appointed CS. अब इसमें हमारी जो क्या है, हमारी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है उस पे साइन किसने किसने किया है? 1 director ने और 1 company secretary ने। तो बताइए क्या ये बात जो है ये सही है कि इसमें कुछ हमारे जो प्रोविजंस है कंपनीज एक्ट के उसको हम लोग वायलेट कर रहे हैं? और देखते हैं कि अभी हम लोग क्या करने वाले हैं। द चेयरपर्सन कौन कौन साइन कर सकता है? बाय द वे, द चेयरपर्सन वेयर इज ऑथराइज्ड बाय द बोर्ड और 2 directors आउट ऑफ विच 1 shall be MD एंड CEO, और अगर हमारा कंपनी सेक्रेटरी साइन कर रहा है तो उसके साथ में CFO भी साइन करेगा।
अगर एज पर दी क्वेश्चन जहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि भाई सिर्फ हमारे एक डायरेक्टर और सीएस ने ही साइन किया है, तो इसका मतलब क्या है, हमने कॉन्ट्रेविंग किया है सेक्शन 134(1) को. ओके, दिस विल अमाउंट टू कॉन्ट्रवेंशन. इतना ये जो कॉम्बिनेशन, तीन कॉम्बिनेशन देखे हैं हम लोगों ने, उसके हिसाब से तो साइन डेफिनेटली होना चाहिए. ठीक है, चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहे हैं हम लोग. Prudent General Insurance Company Limited is engaged in the general insurance business. The company is not listed in any stock exchange in India, but is a subsidiary of Reliable General Insurance Company Limited, listed at Bombay Stock Exchange. The turnover of Prudent General Insurance Company Limited is ₹330 crore. Examining the provisions of Companies Act 2013, state whether the company is required to file XBRL enabled balance sheet. क्या हमें XBRL enabled balance sheet को submit करना है या नहीं करना है, ये हम यहाँ पे check करने वाले हैं. This is a global practice. XBRL बहुत widely popular हो रहा है, world wide इसे use कर रहे हैं for communication of financial data. Simple है, useful है, आप चाहे तो इसके बारे में और information आपको MCA के website पे भी मिल जाएगी. Also, all companies listed with any stock exchange in India and their Indian subsidiaries can use XBRL. आपको using and इसके साथ में आप इसके through ये जो पूरा XBRL data है ये आप registrar के पास में submit कर सकते हो. The following classes of companies has to file their balance sheet, profit and loss account and other documents with the registrar using XBRL only. कौन सा है भाई? All companies listed on any stock exchange in India and their Indian subsidiaries, listed companies plus their Indian subsidiaries. All companies having paid up share capital of 5 crore and above. All companies having turnover of 100 crore and above. All companies which are required to prepare the financial statements in accordance with companies Indian Accounting Standards Rules 2015. So, agar hamari Prudent General Insurance Company being an insurance company is not required to file the balance sheet and profit and loss account in the XBRL फॉर्मेट. एंड ऑल्सो एक चीज हमें ये ध्यान देनी है कि अगर ये जो ऊपर हमारे लिस्टेड है या हमारे बहुत सारे जो हमको नंबर्स दिए हुए कि 5 करोड़, 100 करोड़, अगर वो आपके कंप्लाई हो रहे हैं तो डेफिनेटली आपको क्या करना है, आपको XBRL enabled balance sheet सबमिट करनी है. नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम फूड ट्रेडिंग प्राइवेट लिमिटेड हैज अ पेड अप शेयर कैपिटल ऑफ 50 लाख एंड टर्नओवर ऑफ 1.2 करोड़ इन द लास्ट फाइनेंशियल ईयर, दैट इज 2018 एंड 19. The company has filed its annual return for the relevant financial year signed by only one director of the company. हमें अभी देखना है कि 2013 Companies Act के हिसाब से भाई क्या ये सही है कि नहीं है, क्योंकि कंपनी हमारी छोटी कंपनी है और यहाँ पे कोई भी हमारा कंपनी सेक्रेटरी नहीं है, तो दिस इज प्रॉपर इन साइनिंग. छोटी सी कंपनी के केस में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा. क्वेश्चन साइलेंट है कंपनी सेक्रेटरी को लेके, सो दिस इज अ प्रॉपर वे ऑफ डूइंग इट. नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, द डायरेक्टर्स रिपोर्ट ऑफ आयुष लिमिटेड फॉर द फाइनेंशियल ईयर एंडिंग ऑन 31st मार्च 2015 हैज बीन डेटेड 15th मई 2015, वेयर एज द ऑल्टर्स रिपोर्ट, डायरेक्टर की रिपोर्ट आ रही है 15th मई को, ऑल्टर की रिपोर्ट आ रही है 16th मई को. इज दिस प्रॉपर, ये क्या ऑर्डर है प्रॉपर? रिपोर्ट फॉर द सेम क्या करना चाहिए हम लोगों ने इस केस में? आइडियली द डेट ऑफ डायरेक्टर्स रिपोर्ट शुड बी ऑन द सेम डेट later than the date of auditor's report. If the auditor's report is subsequent to the date of director's report, it would not be possible for the board to comply. Board जो recommendations है और जो auditor के अपने observations है, इसीलिए उसको comply नहीं कर पाएगा या उसको अपना opinion नहीं दे पाएगा. इसीलिए जो auditor की report है उसके बाद में ही हमारे director's की report आनी चाहिए, उससे पहले हमारे director's की report नहीं आना चाहिए. वेरी ब्यूटिफुली वी हैव कवर्ड ऑल द पॉइंट्स ऑफ चैप्टर नंबर 14 रिकॉर्ड्स और डेटा के बारे में. चलिए अभी जाते हैं चैप्टर नंबर 15 के पास में, जहां पे हम लोग बात करने वाले हैं आइडेंटिफाइंग वेरियस लॉज एप्लीकेबल टू इंडस्ट्रीज एंड देयर इनिशियल कंप्लायंसेस. द फर्स्ट प्रोसेस इन रजिस्ट्रेशन ऑफ अ कंपनी इज दैट ईच पर्सन प्रपोज टू बी अपॉइंटेड एज डायरेक्टर ऑफ द कंपनी शुड ऑब्टेन डायरेक्टर्स आइडेंटिफिकेशन नंबर. एक्सप्लेन हाउ डिन कैन बी ऑब्टेन. डेफिनेटली यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं जो हाइलाइटेड पोर्शन है, दैट इज स्पाइस प्लस फॉर्म. स्पाइस पहले स्पाइस होता था, अभी इसमें स्पाइस प्लस फॉर्म हो गया है. जैसे पहले आपका एजिल होता था, अभी आप यूज क्या कर रहे हैं, एजिल प्रो. अगेन दिस इज विद एन इंटेंशन टू मूव टुवर्ड्स ईज ऑफ डूइंग बिजनेस रिपोर्ट.
ऑल्सो एक चीज जो आप लोग ध्यान रखने वाले हैं वो ये है कि सेटिंग अप के पेपर के लिए अलग से आईसीएसआई ने नोटिफाई तो नहीं किया है हमें कि हमें अभी स्पाइस प्लस एंड एजिल प्रो जो लेटेस्ट अवेलेबल हमारे फॉर्म्स है वो यूज करने हैं नेम पेपर में लिखने के लिए, लेकिन कंपनी लॉ के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है जहां पे इंस्टीट्यूट ने कहा है भाई आप यूज करिए स्पाइस के जगह पे स्पाइस प्लस एंड एजिल के जगह पे एजिल प्रो। तो उसी से हम एक हिंट लेंगे समझदारी के तौर पर, क्योंकि कंपनी लॉ में अलाउ कर दिया है तो हम लोगों को सेटिंग अप में भी वही यूज करने हैं। तो भाई कैसे हम लोग लॉग इन कर सकते हैं, अगर नई कंपनी है तो उस केस में स्पाइस प्लस के साथ में कर सकते हैं, अदरवाइज DIR 3 है, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं, डिजिटल सिग्नेचर अपलोड करनी है, पेमेंट करना है फीस का, उसी के बाद में हमारा जो डिन है वो जनरेट किया जाएगा, फिर वेरिफिकेशन होगा एंड DIR 6 भी फॉर्म फिल करना पड़ेगा। चलिए यहीं पे देख लेते हैं हम लोग एक बार स्पाइस प्लस और INC 35 पकड़े के डिटेल्स के बारे में। So, Spice Plus form that is simplified proforma for incorporating a company electronically plus. While Spice is an e-form, हमारा जो Spice है e-form है, लेकिन हमारा जो Spice Plus है वो क्या है? Spice Plus is an integrated. Okay, that I haven't anticipated. I'm going to change the color. ठीक है, कोई बात नहीं, एक सेकेंड सिर्फ। Back to my original color. Spice Plus is an integrated web form offering 10 services by 3 central government ministries and departments. Ministry of Corporate Affairs, Ministry of Labour and Department of Revenue and the Ministry of Finance and one state government. Kaun si state government hai? Abhi Maharashtra state government. Thereby saving as many as procedures possible. Time, cost, business ko karne ka India mein bahut zyada reduce kar rahe hain. Hum kam kar rahe hain time and cost. Also Spice Plus is a part of various initiatives and commitment of Government of India towards ease of doing business. ये जो ease of doing business है, यहाँ पे हम India को global level पे competitive बना चाहते हैं। हम ये कहना चाहते हैं कि भाई India global market में competition कर सकते हैं। आप यहाँ पे आइए, FDI लेके आइए, आप FEMA के through FDI लाइए और साथ ही साथ में आपको हम फटाफट से business start करके देंगे। बिल्कुल घबराइए मत। INC 35 यानी आपका Agile Pro, ये जो highlighted है, that is going to be our Agile Pro. Application for goods and services, tax identification number, that is your GST in employee state insurance corporation plus employees, यानी ESIC, EPO और PT, profession tax registration in Maharashtra and opening of bank account can be done through Agile Pro. The director who has signed Spice E form. Spice E plus E form should sign Agile Pro form. Both Spice E form and Agile Pro shall be signed by the same director. ध्यान रखिएगा भाई, procedural part है। जिस director ने हमारा Spice Plus form sign किया, उसी को हम कहने वाले Agile Pro भी आप ही sign करोगे। State any 8 annual compliances required to be made after incorporation of listed public company. रीड करने वाली हूँ मैं आपके साथ में, 8 का है क्वेश्चन है बट हम लोग 13 डिस्कस करने वाले हैं। फॉर्म MBP 1, DIR 8, बोर्ड मीटिंग आपको कंप्लीट करनी है, आपकी जनरल मीटिंग, ई वोटिंग फैसिलिटी आपको अवेलेबल करानी है, अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर, फिर उसके बाद में ऑडिटर के साथ में ADT 1 आ जाता है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करेंगे, स्टैट्यूट रजिस्टर्स, मिनट्स, एनुअल रिटर्न्स, कमिटीज बनाएंगे, ऑडिट कमिटी वगैरह रहेगी आपकी, क्रेडिटर्स की कमिटी रहेगी एंड स्टॉक एक्सचेंज के जो भी कंप्लायंसेस रहेंगे वो भी आपको फुलफिल करने हैं। व्हेन आई टॉक अबाउट स्टॉक एक्सचेंज के कंप्लायंसेस, आई एम टॉकिंग अबाउट सेबी। सेबी का क्या? LODR, लिस्टिंग ऑब्लिगेशंस, डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स वगैरह भी हमें फुलफिल करने हैं सेबी के। इसको जरा हम आई कर लेते हैं, ये दिख जरूर रहा है जेड जैसा, ठीक है। Enumerate rather name any 5 laws that are applicable to commercial banks other than nationalized and state bank of India. सबसे पहले तो banks बोला तो हमारे लिए आ जाने चाहिए हमारी सबसे बड़ी बैंक RBI, securitization and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest act 2002, bankers book evidence act, भाई books of records जो है bankers के पास में evidence के तौर पे काम करते हैं 1891, recovery of debts due to banks and financial institution act 1931, credit information companies regulation act 2005 and ये तो बड़ी simple है हमारा prevention of money laundering act 2002।
नेक्स्ट इसमें हम लोग बात करने वाले हैं कोई ऐसे पांच एक्ट्स या लॉज जो हमारे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को एप्लीकेबल है. हमारा है भाई मोटर व्हीकल्स एक्ट 1988, देन मोटर ट्रांसपोर्ट वर्कर्स एक्ट 1961, एक्सप्लोजिव्स एक्ट 1884, देन पेट्रोलियम एक्ट 1934, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 एंड वाटर प्रिवेंशन कंट्रोल पॉल्यूशन, ये सिंपल हो जाएगा याद रखने के लिए, 1974 एंड एयर दैट इज प्रिवेंशन कंट्रोल ऑफ पॉल्यूशन एक्ट 1981. पांच लॉज जो एप्लीकेबल है हमारे सिलेक्टिवली सिंपल ये है रोड ट्रांसपोर्ट एक्ट, रोड ट्रांसपोर्ट को लेके तो नेशनल हाईवेज एक्ट 1956, मल्टी मोडल ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स एक्ट 1993, देन कंट्रोल ऑफ नेशनल हाईवेज लैंड एंड ट्रैफिक एक्ट 2002, कैरेज भाई आप गोड्स सामान लेके जा रहे हैं रोड से तो कैरेज बैग रोड्स एक्ट 2007, रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन एक्ट 1950 एंड मोटर व्हीकल्स एक्ट 1988. चलिए नेक्स्ट चैप्टर की तरफ जाते हैं जहां पे हम लोग बात करने वाले हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के बारे में. देखते हैं ये तो अभी करंट नीड है जहां पे पूरी दुनिया ऑनलाइन जा रही है, कंटेंट हमारा इजीली अवेलेबल हो रहा है, तो हमारे जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स है वो किस तरीके से हम लोग सेव कर सकते हैं. लेट इज नाउ गोइंग टू गो फॉर अ क्विक डिस्टिंग्विश बिटवीन और डिफरेंस बिटवीन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एंड इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी. देखते हैं चलिए क्या मतलब है इसका. एंड लीगल स्कॉलर्स ऑफन मेक अ डिस्टिंक्शन बिटवीन इंटेलेक्चुअल एंड इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी. इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी covers copyrights and related rights, whereas industrial property means patents. Industrial property का मतलब क्या होता है हमारा? Patents, trademarks, trade secrets and so on. Traditionally, this distinction is made because the industrial property rights were mostly used by the industry, whereas intellectual property rights was only for artists, writers and other creative people. Today, the distinction between the two has almost been disappeared. Definitely, it's for everybody. Most people use intellectual property as a catch-all term, including patents and other items that were traditionally considered an industrial property. इनको अभी हम लोगों ने synonymously, जैसे हम कहते हैं ना कि भाई उस word को हम लोग commonly सबके लिए use कर रहे हैं, तो वो सबके लिए use हो रहा है और यहाँ पे हमें अलग से distinguish करने की कोई ज़रूरत नहीं है. ये common parlance में word interchangeably हम लोग use कर रहे हैं. Let us now move towards the next question and discuss what is trademark. Comment on the benefits of trademark to all stakeholders. What are the common benefits of trademarks? Identify करता है goods and services और उसके origin को. भाई ये origin जो है कहाँ से बना हुआ है? नागपुरी संतरा है, कोल्हापुरी चप्पल है, ये हमारे लिए बहुत important है. It guarantees its unchanged quality. साथ ही साथ में goods को advertise करने के लिए बड़ा काम आता है. Darjeeling की चाय है, एकदम कड़क चाय है. Then creates an image for the goods and services. जैसे नागपुरी संतरा कहा, बहुत सारे चेहरों के लिए खुशी आ जाती कि अरे वाव टेस्टी रहने वाला है. ओके, देन लेट अस रीड द टर्म, लेट अस अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ वेल नोन ट्रेडमार्क. क्या है भाई वेल नोन ट्रेडमार्क का मतलब? एज पर दी ट्रेडमार्क एक्ट 1999, हमारे जो वेल नोन ट्रेडमार्क है भाई, सबसे पहले तो देख रहे हैं गूगल, टाटा, याहू, पेप्सी, ये सारे जो है जाने माने नाम है. और साथ ही साथ में हम लोगों ने यहाँ पे ट्रांस बॉर्डर रेपुटेशन का भी इन लोगों को फायदा दिया है. इंडिया हैज ऑफर्ड प्रोटेक्शन टू ट्रेडमार्क्स लाइक एप्पल, जिलेट, वर्लपूल, वोल्वो, विच डिस्पाइट ऑफ हैविंग, पहले की बात बता रहे हैं, नो फिजिकल प्रेजेंस इन इंडिया आर प्रोटेक्टेड ऑन द बेसिस ऑफ ट्रांस बॉर्डर रेपुटेशन इन इंडिया. मतलब ये इतने बड़े बड़े ट्रेडमार्क्स है कि इनके बारे में अगर इनका इंडिया में एग्जिस्टेंस ना भी हो, मतलब फिजिकल प्रेजेंस ना भी हो, तो हम सबको पता है कि ये कंपनीज कहाँ की है, ये प्रोडक्ट्स किसको बिलोंग करते हैं, इसलिए हम लोग यहाँ पे इनको इंक्लूड नहीं करने वाले हैं. इनको ये सेफ्टी प्रोवाइड करेंगे भले वो हमारे इधर रजिस्टर्ड हो या ना हो. चलिए डिस्टिंग्विश बिटवीन देखते हैं ट्रेडमार्क सर्टिफिकेशन एंड ट्रेडमार्क के बारे में, लाइक सर्टिफिकेशन ऑफ ट्रेडमार्क एंड ट्रेडमार्क के बीच में डिफरेंस बिटवीन देखने वाले हैं हम लोग. ट्रेडमार्क का मतलब क्या होता है कि भाई रिकॉग्नाइजेबल साइन है, डिजाइन है या एक्सप्रेशन है जिसके थ्रू हम उस प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, दूसरे प्रोडक्ट से हम उनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं. रादर अ सर्टिफिकेशन मार्क इज अ मार्क यूज्ड इन कॉमर्स बाय अ पर्सन अदर देन इट्स ओनर. यहाँ पे हम दूसरे पर्सन की बात कर रहे हैं. तो ओनर ऑफ अ सर्टिफिकेशन मार्क एस्टैब्लिशेस स्टैंडर्ड फॉर सर्टिफिकेशन टू आइडेंटिफाई दैट गुड्स और प्रोडक्ट्स वेयरिंग द मार्क आर ऑफ अ
पर्टिकुलर टैरिफ, यानी ग्रीन मार्क देखा किसी प्रोडक्ट पे, ये किसी प्रोडक्ट की क्वालिटी नहीं, ये प्रोडक्ट के वेजिटेरियन होने का साइन है जो कॉमनली हर प्रोडक्ट के लिए मिल जाता है आपको, जैसे कि आप ISI मार्क्स वगैरह जानते हैं। अ पर्सन हैविंग ट्रेडमार्क कैन ओनली यूज और ही कैन ऑथराइज अदर्स बाय लाइसेंस ओनली, भाई दूसरे को तो हमको बोलना पड़ेगा, परमिशन देना पड़ेगा। अ सर्टिफिकेशन मार्क इज अ मार्क यूज इन कॉमर्स बाय अ पर्सन अदर देन इट्स ओनर, डेफिनेटली दूसरे गुड्स के लिए अवेलेबल है। सम एग्जाम्पल्स ऑफ सर्टिफिकेशन ट्रेडमार्क्स आर ISI, देन योर एडमार्क, वूल मार्क एक्सेट्रा। सम एग्जाम्पल्स ऑफ वेल नोन ट्रेडमार्क्स आर कोका-कोला, पेप्सी, टाटा, गूगल, याहू, एप्पल, ये हम लोग अभी देख चुके हैं। देन नेक्स्ट हम लोग एक क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, डायरेक्टली मैं आपसे यहाँ पे केस लॉ बेस्ड क्वेश्चन को ले रही हूँ। पंकज, डायरेक्टर ऑफ मिसेस मस्टर्ड ऑयल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, सीक्स योर एडवाइस फॉर सिलेक्शन ऑफ ट्रेडमार्क जो उसको यूज करना है उसके प्रोडक्ट्स के लिए, उसको बताइए छोटे से इसमें ब्रीफ में क्या करना चाहिए उसने। व्हाइल अडॉप्टिंग एनी मार्क, कोई भी मार्क आप लीजिए, उसको क्या ध्यान में रखना चाहिए कि भाई वो जो का मार्क है ना वो इंडिया में या इंडिया के बाहर, भाई दोनों जगह पे कोई दूसरा यूज नहीं करना है। और डेफिनेटली अगर आप आपको नहीं भी पता है तो आपने ये तो ध्यान रखना ही चाहिए कि आपका मार्क जो है मिलता जुलता ना हो किसी वेल नोन ट्रेडमार्क से, तो वहां पे भाई दिक्कत आ जाएगी कंपनी को। एंड नाउ लेट अस हैव अ डिस्टिंग्विश बिटवीन कलेक्टिव ट्रेडमार्क एंड सर्टिफिकेशन ट्रेडमार्क। कलेक्टिव ट्रेडमार्क मीन्स अ ट्रेडमार्क डिस्टिंग्विशिंग द गुड्स और सर्विसेज ऑफ मेंबर्स ऑफ एसोसिएशन ऑफ पर्सन व्हिच इज द प्रोप्राइटर ऑफ मार्क फ्रॉम दोज ऑफ अदर्स। यहाँ पे हम लोग इसका एग्जाम्पल दे सकते हैं कि एग्जाम्पल ऑफ कलेक्टिव ट्रेडमार्क क्या है हमारा, द CA डिवाइस यूज्ड बाय द CA जो है वो यूज करता है, ICAI एंड CS जो है यूज करता है, ये जो हमारा वर्ड है ICSI यूज करता है। सर्टिफिकेशन ट्रेडमार्क को हम लोग ऑलरेडी ऊपर डिस्कस कर चुके हैं तो इसको हम फिर से यूज नहीं करेंगे। भाई कलेक्टिव ट्रेडमार्क क्या है, ग्रुप, एक रिप्रेजेंटेशन जो है वो सब लोग कॉमनली वो रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, जैसे कि डॉक्टर्स DR लिखते हैं और फिर उनका वो जो प्लस का साइन होता है, प्लस जैसे CA अपने नाम के आगे वो एक टिक वाला यूज करता है, देन सिमिलरली हमारा ICSI भी है, तो ये सारी चीजें यहाँ पे कलेक्टिव ट्रेडमार्क के लिए आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रही हूँ, विच टाइप ऑफ राइट्स ऑफ ऑथर्स आर प्रोटेक्टेड अंडर कॉपीराइट एक्ट 1957। ऑल्सो हमारी जो प्रोफेसर ऋतिका वर्मा है उनकी जो बुक है उसको उन्हें कॉपीराइट करवाना है तो क्या वो कॉपीराइट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और देखते हैं। चलिए, कॉपीराइट प्रोटेक्ट्स द राइट्स ऑफ ऑथर्स दैट इज क्रिएटर्स, हमारे जो ऑथर्स होते हैं वो क्रिएटर्स ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इन द फॉर्म ऑफ लिटरली ड्रामेटिक म्यूजिक आर्टिस्ट्री वर्क वगैरह में है, तो इसीलिए हमारे बहुत सारे राइट्स जो है प्रोटेक्ट करेगा हमारा कॉपीराइट एक्ट 1957। State the work in which, important question है आपके लिए, state the work in which copyright subsists and the work in which it does not subsist. Certain conditions for copyright that is section 13(2) are as follows. In case of published work, the author must be citizen of India whether work is first published in India or outside India. If an author dies before publication, he must be citizen of India at the time of his death. उसको India का citizen तो रहना ही चाहिए. In case of unpublished work, the author should be citizen of India or domiciled in India. In case of joint authorship, condition number 1 and 2 should be satisfied by all the authors. यहाँ पे all the authors को satisfy करनी है. In case of architecture work, such work must be located in India. आप आपके designs को भी कर सकते हैं, copyright ले सकते हैं. Work in which copyright does not subsist, the copyright does not subsist in the following cases. Cinematograph films में case में अगर आपका जो फिल्म है वो किसी दूसरे की कॉपी है तो वहां पे नहीं कर पाएंगे आप। इन एनी साउंड रिकॉर्डिंग, इफ मेकिंग अ साउंड रिकॉर्डिंग देयर इज एन इंफ्रिंजमेंट ऑफ अदर वर्क, इन केस ऑफ अदर आर्टिफिशियल वर्क कॉपीराइट शैल सब्सिस्ट ओनली इन आर्टिस्टिक कैरेक्टर एंड डिजाइन एंड शैल नॉट एक्सीड टू द प्रोसेस और मेथड्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। यहाँ पे भी आप मेथड्स ऑफ प्रोडक्शन को नहीं कर पाएंगे। Moving towards the next question, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं। मनीष असाइंड द कॉपीराइट ऑफ हिज बुक टू हिज नीस सुजाता इन 2017। 2019 में ड्यू टू सम मिसअंडरस्टैंडिंग बिटवीन देम मनीष को भी रिवोक करना है भाई ये पूरा असाइनमेंट। अब सुजाता कंटेंट कर रही है कि मैंने तो ये गलती नहीं की है एंड उसने बहुत ज्यादा हेल्प की थी मनीष को, अब उसको बताइए क्या करना है। तो हमारा लॉ क्या कहता है,
कि अगर आपको ये रिवोक करना है लाइसेंस तो आपको कम से कम 5 साल तो भी रखना है, आप 5 साल बाद ही रिवोक कर सकते हो आपके असाइनमेंट को. Also, Manish can succeed to revoke the license only after 5 years of assignment if he shows to the copyright board that terms of the assignment are harsh to him. Hence, Manish cannot revoke the assignment in 2019 if he has made the assignment only in 2017. 5 saal to aapko rukna hi padega. Then you can apply to the copyright board. It is distinguished between invention and patentable invention. Invention means new product or process involving inventive step and capable of industrial application. Invention is a product of original thought. Mere discovery of an already existing principle is not an invention. Edison invented electric bulb while Columbus discovered America. आप ये चीज का difference समझ रहे हैं? Invention से एक नया product आना ही चाहिए. नया कॉम्बिनेशन, नया रिजल्ट, कुछ ना कुछ नया प्रोसेस आपके सामने आना चाहिए है. ऑल्सो द वर्ड पेटेंटेबल इन्वेंशन इज नॉट डिफाइंड इन एनीवेयर इन द पेटेंट एक्ट 1970 में हमने इसका डेफिनेशन ही नहीं दिया है. ऑल्सो वन कैन से दैट पेटेंटेबल इन्वेंशन मीन्स इन्वेंशन फॉर विच पेटेंट कैन बी ग्रांटेड अंडर पेटेंट एक्ट 1970 सेक्शन 3 एन्यूमरेट्स द इन्वेंशंस विच आर नॉट पेटेंटेबल. तो चलिए अभी सेक्शन 3 में जो हमारे इन्वेंशन है जिनको हम पेटेंट नहीं करवा सकते हैं उनके बारे में नीचे ही बात करने वाले हैं. कोई भी ऐसा इन्वेंशन जो कि फ्रिवोलस है नेचर में, भाई डैमेज कर सकता है, नेचुरल लॉस को डिस्टर्ब कर सकता है, उसको हम पेटेंट नहीं करवाने देंगे. एनी सब्सटेंस ऑब्टेन बाय अ मियर मिक्सचर, हम लोग को सिर्फ उसको हम लोगों ने कॉम्बिनेशन कर दिया है तो उस प्रोसेस को भी हम लोग क्या कर रहे हैं, उसमें हम लोग को कोई चेंज नहीं कर रहे हैं तो हम उसको भी रजिस्टर नहीं करने देंगे. द मियर अरेंजमेंट और रीअरेंजमेंट और ड्यूप्लीकेशन, अरेंजमेंट रीअरेंजमेंट और ड्यूप्लीकेशन ऑफ एनी नोन डिवाइसेस ईच फंक्शनिंग इंडिपेंडेंटली ऑफ वन अनादर इन अ नोन वे. ऑल्सो मैथमेटिकल और बिजनेस मेथड और कंप्यूटर प्रोग्राम पर से एल्गोरिथम्स को भी हम लोग पेटेंट्स नहीं करवाते हैं. एनी लिटरली ड्रामेटिक म्यूजिकल और आर्टिस्टिक वर्क और एनी एस्थेटिक क्रिएशन व्हाटसोएवर इंक्लूडिंग सिनेमेटोग्राफिक वर्क्स एंड टेलीविजन प्रोडक्शंस को भी हम लोग ने ऊपर भी देखा था ये चीज कि हम इनको पेटेंट नहीं करते हैं. चलिए were entitled to make application for patent. Persons intended to apply for patents under section 6, an application for the patent for the invention must be made by any of the following. सबसे पहले तो जो true owner है जिसने इस patent का invention किया, sorry जिसने चीज का invention किया है उसको हम लोग देंगे true and first inventor of the invention. Assignee of the true and first is जिसको assign किया है. Legal representative in case the person is deceased. And also an application may be made by all the persons above either alone or jointly with any other person. चलिए भी हम लोग distinguish between देखने वाले patent and trade secrets के बारे में. Patent का मतलब क्या है? A patent generally speaking is a grant from government which confers on the grantee for a limited period of time exclusive privilege है मेरे पास में of making, selling and using the invention for which a patent has been granted. A trade secret is created when a company identifies valuable information and makes reasonable efforts to protect it. What is a patent? A patent is granted only for new invention which is not known publicly. Trade secret क्या भाई? अपने business का secret है जिसका formula मैगी का टेस्ट में का नहीं पता, thumbs up कैसे बनता है, Domino's pizza का वो cheesiness का taste वो हमें idea नहीं है. प्रोटेक्शन, अ पेटेंट इज अ स्टैट्यूटरी प्रिविलेज ग्रांटेड बाय द गवर्नमेंट. स्टैट्यूटरी प्रिविलेज है हमारा एंड एक्सक्लूड्स एंड प्रॉपरली स्टॉप्स अदर पर्सन फॉर मैन्युफैक्चरिंग और सेलिंग अ पेटेंटेड प्रोडक्ट. अभी ट्रेड सीक्रेट के बारे में यहाँ पे कोई एक्सक्लूसिव राइट्स नहीं है आपको. अ ट्रेड सीक्रेट इफ लॉस्ट इफ मेड ओपन टू पब्लिक, इसमें हम लोग कोई चीज आपकी हेल्प नहीं कर पाएंगे. Remedy, a patent owner can initiate an infringement action against third parties using the patent without the owner's permission. To prove infringement, a patent owner must demonstrate that a party without authority is making, using, offering to sell, selling or importing the patent invention during the patent ka term, during the patent period mein jisko hum logon ne usko kaha hai ki hum aapko protection provide karenge, wahan pe aapko prove karna padega. A trade secret owner can initiate a misappropriation action when a third party acquires a trade secret improperly. Trade secret chori chakari se aapne liya hai aur without consent to prove
प्रूव मिसअप्रोप्रिएशन, जो ट्रेड सीक्रेट ओनर है उसने बताना चाहिए है कि कैसे सीक्रेटली चोरी चुपके थर्ड पार्टी ने ये ट्रेड सीक्रेट को डिस्कवर कर लिया है, साथ ही साथ में जो हमारा मेन ट्रेड सीक्रेट जिसका है उसको कितना डैमेज हो रहा है ये भी हमें समझाना पड़ेगा। लेट्स गो टुवर्ड्स कंप्लायंसेस अंडर वेरियस लेबर लॉज। अभी चलिए इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देखने वाले हैं हम लोग डिफरेंट टर्म्स। तो सबसे पहले मैं अडल्ट्स के बारे में बात कर रही हूँ। सेक्शन 2A डिफाइंस अडल्ट्स एज अ पर्सन हु हैज कंप्लीट 18 इयर्स ऑफ एज। देन अडोलेसेंट का मतलब क्या है भाई? वो बच्चा जो 15 साल का है लेकिन 18 साल से कम का है, चाइल्ड है जिसने अपने 15 साल की उम्र भी कम मतलब पहुंचा नहीं 15 साल की उम्र तक। एंड यंग पर्सन का मतलब है भाई वो पर्सन जो कि इधर एक चाइल्ड है या फिर अडोलेसेंट है, यानी वो 15 साल तो कंप्लीट कर चुका है लेकिन 18 साल तक हुआ नहीं है या 15 साल से भी कम का वो बच्चा है, उसको हम यंग पर्सन बोलेंगे सेक्शन 2D में। नेक्स्ट देख रहे हैं, अ फैक्ट्री ओनर वाज प्रोसिक्यूटेड फॉर रिफ्यूजिंग टू एम्प्लॉय एक्सपीरियंस्ड वुमन वर्कर्स इन हिज फैक्ट्री प्रोसेसिंग कॉटन थ्रू कॉटन ओपनर्स। उसने कहा कि भाई मेरे केस में मेरे को सेक्शन 27 ऑफ द फैक्ट्रीज एक्ट है एप्लीकेबल, क्या ये सक्सीड हो पाएगा? ऑल्सो will it make any difference if cotton openers are located in separate portion of the factory? Section 27 of the Factories Act 1948 prohibits employment of women near cotton opener, but if cotton opener is located separately at a far off portions the prohibition does not operate. Agar wo bolta hai ki bhai if the feed end of a cotton opener is in a room separated from the delivery end by a partition extending to the roof or such height as the inspector may in particular case specify in writing, women and children may be employed on the side partition where the feed end is situated. The owner will succeed if the cotton openers are situated separately from the place of employment. Okay. नेक्स्ट देखने वाले हैं हम लोग, ममता कॉयर फोम के इधर 25 लोग काम कर रहे हैं ड्यूरिंग द प्रीसीडिंग ईयर 2019-20 एंड दे आर इन द प्रोसेस ऑफ रिव्यूइंग द कंप्लायंसेस अंडर द फैक्ट्रीज एक्ट 1948। यहाँ पे देखते हैं हम लोगों को कौन से कंप्लायंसेस करने हैं। वीकली वर्किंग आवर्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो एन अडल्ट वर्कर शैल बी अलाउड टू वर्क ओनली फॉर 48 आवर्स इन अ वीक। डेली आवर्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो अडल्ट वर्कर मेल और फीमेल दोनों के केस में शैल नॉट बी more than 9 hours in any day. Intervals for rest, no adult worker shall continuously work for more than 5 hours unless a rest interval of at least half an hour is given to them. Abhi adult workers yani wo jo 18 saal se zyada ke hain. Wages for overtime, when a worker works in factory for more than 9 hours in any day or more than 48 hours इन एनी वीक तो उसको क्या मिलना चाहिए? ओवरटाइम या ओटी मिलना चाहिए एट द वेज ट्वाइस द रेट ऑफ हिज ऑर्डिनरी रेट ऑफ वेजेस। यहाँ पे हमको भाई डबल मिलना चाहिए हमारा पगार अगर हम 9 घंटे से ज्यादा किसी दिन या हफ्ते में 48 घंटों से ज्यादा काम कर रहे हैं। तो एम्प्लॉयमेंट ऑफ यंग पोर्शन भाई, जनरल प्रोहिबिशन एज टू एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन दैट इज अ चाइल्ड हु हैज नॉट कम्प्लीटेड हिज 14 इयर्स ऑफ एज शैल बी एम्प्लॉयड इन फैक्ट्री shall not be rather employed in factory. Employment of children and adolescents, children completing their 14th year or an adolescent children who are not completed 14 years or the adolescent shall not be required to work in any factory unless manager of the factory has obtained a certificate of fitness. Also at work child or adolescent carries a token giving reference to certificate. Okay, unko hum logon ne generally considering the nature of factory because considering the hazard there it hum logon ne unko allow nahi kiya hai. Moving forward, यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं the service of a woman worker who has completed a period of 120 days of continuous service was terminated before she has completed 12 months of continuous service. To what leave with wages is she entitled? Would it make any difference in your answer if she were a girl under the age of 15 years? Okay? According to section 79, if a worker is discharged or dismissed from service or quits his employment or is superannuated or dies while in service during the course of the calendar year, he or his heir or nominee shall be entitled to wages in the lieu of the quantum of leave which he was entitled at rate specified above, even if he has not worked for the entire specified period. Such leave shall
shall be 1 day for every 20 days of work performed during the previous year. अगर इस question के बारे में बात करें तो क्योंकि हमारी जो women है उसने काम किया है 120 days, तो उसको 6 days leave जो है वो मिल जाएगा. हर 20 दिन के लिए एक दिन की leave उसको मिलती है. Short note on manner and fixation of or revision of minimum wages. तो इसमें appropriate government क्या बताएगी, minimum time rate हो सकता है, भी घंटे का rate हो सकता है, piece rate हो सकता है कि आपने 15 pieces बनाए तो per piece आपको 50 रुपए मिलने वाले हैं. Also guaranteed time rate for those employed in piece work and also OT का जो rate है, overtime का rate है, वो भी हम लोग fix कर सकते हैं. चलिए next question की तरफ जाते हैं. A company was running into losses and was unable to pay the minimum rate of wages to its worker. The workers pleaded that the employee must pay them the minimum rate of wages. The employee जो है वो बोल रहे हैं कि हमें आप minimum wages दीजिए, और employer क्या बोल रहा है कि अब मैं court में जाऊंगा ताकि मुझे इनको minimum wages ना देना पड़े, मैं minimum wages act के against में court में जाने वाला हूँ. क्या होने वाला है? It is to be noted that minimum wages must be paid irrespective of the extent of profits and the financial condition of the establishment. The employer shall pay to every employee engaged in a scheduled employment wage which should not be less than minimum wages notified by the appropriate government is an offence. अगर हम नहीं कर रहे हैं minimum wages pay, तो ये आपका punishable offence बन जाएगा. ध्यान दीजिए, minimum wages pay करिए. Let us see what are the provisions relating to fixation of normal working hours for normal working day under the Minimum Wages Act 1948. हम लोग क्या कह रहे हैं कि by fixing of minimum wages, minimum rate of wages, fixation of normal working hours for normal working day, fixation of minimum rate of wages without reference to working hours may not achieve the purpose of which the wages are fixed. Thus appropriate government may fix the number of working hours हम fix कर देते हैं, which shall constitute a normal working day inclusive of specified intervals. Also provide a paid holiday in every period of 7 days and provide for payment of work on paid holiday at a rate not less than the overtime rate. उस पे भी हमको provide करना है. Also, what are the wages of workers who work less than normal working days paid under the Minimum Wages Act? चलिए देखते हैं. Such employee shall not be entitled to receive wages for full normal working day. अगर if his failure to work is caused by unwillingness to work, शायद वो काम ही नहीं करना चाहता है, तो उसे हमें full payment करने की ज़रूरत नहीं है. या not by the भाई employer जो हमारा वो नहीं मना कर रहा है, बल्कि हमारा employee काम नहीं कर रहा है. और other conditions which may be prescribed. चलिए प्रोविजन देखते हैं कॉन्ट्रीब्यूशन के विद रिस्पेक्ट टू ESI एक्ट. कॉन्ट्रीब्यूशन मीन्स द सम ऑफ मनी पेबल टू द कॉर्पोरेशन बाय द प्रिंसिपल एम्प्लॉयर. मनी पेबल टू द कॉर्पोरेशन बाय प्रिंसिपल एम्प्लॉयर इन रिस्पेक्ट ऑफ एम्प्लॉयज एंड इंक्लूड्स एनी अमाउंट पेबल बाय और ऑन बिहाफ ऑफ द एम्प्लॉय इन अकॉर्डेंस विद द प्रोविजन ऑफ एक्ट. करंटली क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है हमारा, एम्प्लॉय को करना है कॉन्ट्रीब्यूट 1.75% ऑफ वेजेस, और हमारा जो एम्प्लॉयर है वो कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है 4.75% of wages. Let us see what is the benefit available to an employee under the ESI Act. The insured person and their dependents shall be entitled to following benefits. Periodical payments मिलेंगे अगर कोई बीमार है और आपके पास में certificate है from a medical practitioner. Periodical payments to an insured workman in case of confinement or miscarriage or sickness arising out of pregnancy. ये women के लिए है. Periodical payment to an insured person suffering from disablement as a result of employment injury. अगर आपके employment injury, अगर workplace में आप injured हो गए हैं, तो यहाँ पे भी आपको क्या करना है, आपको अपना आपको periodical payments मिलेंगे. Also मेडिकल ट्रीटमेंट मिलेगा आपको एंड पेमेंट ऑफ फ्यूनरल एक्सपेंसेस आल्सो आपको करने को मिल जाएंगे. ओके तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं. दैट इज गोइंग टू बी डिफरेंस बिटवीन डिस्टिंग्विश बिटवीन सिकनेस बेनिफिट एंड मेडिकल बेनिफिट. टाइम एंड अगेन आई हैव बीन टेलिंग यू कि जो इंस्टीट्यूट है उसके लिए डिस्टिंग्विश बिटवीन डिफरेंस बिटवीन एक बहुत ही पसंदीदा क्वेश्चन है. आपके पेपर्स में 1 से 2 डिस्टिंग्विश बिटवीन तो कम से कम आने वाले हैं. तो चलिए देखते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इनके बीच के डिफरेंस का. सिकनेस बेनिफिट का मतलब क्या होता है भाई? सिकनेस बेनिफिट रिप्रेजेंट्स पीरियोडिकल पेमेंट्स टू एन इंश्योर्ड पर्सन. एक पीरियोडिकल पेमेंट है इंश्योर्ड पर्सन को इन केस ऑफ अ सिकनेस सर्टिफाइड बाई सिकनेस है वो बीमार है लेकिन सर्टिफाइड किससे करना है उसे? सर्टिफाइड बाई ड्यूली अपॉइंटेड मेडिकल ऑफिसर और प्रैक्टिशनर. अब ये
हमारे लिए सर्टिफिकेशन जो है वो इम्पोर्टेंट है। बट अगर हम लोग बात करने वाले हैं मेडिकल बेनिफिट के बारे में, सो व्हाट इज मेडिकल बेनिफिट? मेडिकल बेनिफिट रिप्रेजेंट्स फुल मेडिकल केयर इन द फॉर्म ऑफ फुल मेडिकल केयर। भाई आपको डॉक्टर, दवा, हम लोग स्पेशलिस्ट जो भी आपको लगने वाला है सब अवेलेबल करा के देने वाले हैं। इन द फॉर्म ऑफ मेडिकल अटेंडेंस, ट्रीटमेंट, ड्रग्स एंड इंजेक्शंस, स्पेशलिस्ट कंसल्टेशन एंड हॉस्पिटलाइजेशन, फुल यहाँ पे सर्विस हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। हु इज एंटाइटल्ड फॉर सिकनेस बेनिफिट? सिकनेस बेनिफिट इज अवेलेबल ओनली टू एन इंश्योर्ड पर्सन, वेयर एज व्हेन इट कम्स टू मेडिकल बेनिफिट इज अवेलेबल टू इंश्योर्ड पर्सन। साथ ही साथ में मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, और उसके मेंबर्स ऑफ द फैमिली ऑल्सो, यहाँ पे ये पॉइंट मेरे लिए इंपॉर्टेंट है कि भाई हमारे जो मेंबर्स ऑफ द फैमिली है उनको भी मेडिकल बेनिफिट मिलने वाला है। अगर हम लोग सिकनेस बेनिफिट के बारे में बात करें तो वो आपको अवेलेबल है इन द फॉर्म ऑफ कैश, और जो आपको मेडिकल बेनिफिट है इट्स अ फॉर्म ऑफ मेडिकल फैसिलिटी, यानी आपको हॉस्पिटलाइजेशन, आपके लिए जो मेडिसिन लगने वाले हैं, इंजेक्शन, इन सबको यहाँ पे हम लोग इंक्लूड करने वाले हैं। रेलिवेंट सेक्शन आप लिए दिए हुए हैं वहाँ पे, रेलिवेंट सेक्शन यहाँ पे देखिए मेंशन किए हुए हैं। यहाँ पे सेक्शन 46(1)(a) है हमारा सिकनेस बेनिफिट का, उसी के साथ लग के उसके बाद में 46(1)(b) फॉर मेडिकल बेनिफिट। जब ये सेक्शन हमारे लिए बैक टू बैक होते हैं ना तो हमारे ध्यान रखना आसान हो जाता है। भाई छोटा सा हमारा सिकनेस बेनिफिट है जो इसके लिए हम लोग सर्टिफाई करवा सकते हैं कोई कोई मेडिकल प्रैक्टिशनर से, तो उसके लिए हम लोग 46(1)(a) ले रहे हैं। एंड जो हमारा मेडिकल बेनिफिट है जहाँ पे मेरे फैमिली मेंबर्स भी आ जाते हैं, तो बी यानी सेकेंड पोजिशन दो लोग यानी फैमिली मेंबर्स को भी इंक्लूड कर रही हूँ मैं यहाँ पे, तो वो मुझे कितने में मिल जाएगा? वो मुझे 46(1)(b) में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, अगेन अ केस लॉ बेस्ड क्वेश्चन। गैलेक्सी होटल्स लिमिटेड लोकेटेड इन औरंगाबाद महाराष्ट्र इज कवर्ड अंडर द प्रोविजंस ऑफ ईपीएफ एक्ट 1952। रिसेंटली इट स्टार्टेड अ न्यू रेस्टोरेंट इन बेलगाम कर्नाटका व्हिच वेयर 15 एम्प्लॉइज वर एम्प्लॉयड। यहां पे 15 एम्प्लॉइज जो है हमारे पास में एम्प्लॉयड है, तो इसका मतलब ये क्वेश्चन आ जाएगा प्रोविडेंट फंड के बारे में। The Provident Fund authorities demanded contribution in respect of 15 employees in the new establishment, contending that it is a part of Galaxy Hotels Limited. Is the demand of the Provident Fund authorities justified? New restaurant in Belgaum is a separate establishment and the act will apply only if the number of employees are 20 or more. Demand of 20 or more हमारे employees ज़्यादा है, उससे ज़्यादा रहेंगे तो ही act applicable होगी। इसीलिए ये जो payment करने की बात कर रही है authorities, this is not viable. It is not justified. नेक्स्ट अगेन एक डिस्टिंग्विश बिटवीन के बारे में बात करेंगे हम लोग, विच टॉक्स अबाउट फॉरफीचर ऑफ ग्रेच्युटी, और हम लोग इसके पॉइंट ऑफ व्यू को भी देखेंगे। तो चलिए सेक्शंस कौन से हैं हमारे पास में, सेक्शन 46(a) एंड 46(b). ग्रेच्युटी शैल बी फॉरफिटेड, हम लोग ग्रेच्युटी जो है वापस ले लेंगे इफ एम्प्लॉय सर्विसेज हैव बीन टर्मिनेटेड। देखते हैं, फॉर एनी एक्ट ऑफ विलफुल ओमिशन और नेग्लिजेंस कॉजिंग एनी डैमेज और लॉस टू और डिस्ट्रक्शन ऑफ प्रॉपर्टी बिलोंगिंग टू द एम्प्लॉयर, तो उस केस में क्या करेंगे हम लोग, फॉरफीचर टू द एक्सटेंट ऑफ डैमेज और लॉस क्लॉज, यानी जितना आप लोगों को डैमेज या लॉस हुआ है उतना मुझे क्या करना है, उसको हटा लेना है वहां से, फॉरफीचर कर लेना है उस पर्टिकुलर अमाउंट का, ग्रेच्युटी के अमाउंट का। देन नेक्स्ट इज फॉर राइटियस एंड डिसऑर्डरली कंडक्ट ऑफ एनी अदर एक्ट ऑफ वायलेंस, और इसके अलावा फॉर एनी एक्ट विच कंस्टिट्यूट एन ऑफेंस इन्वॉल्विंग मॉरल टर्पिट्यूड, आपने भाई परेशान कर रखा है, आपने अच्छा काम नहीं किया है, प्रोवाइडेड दैट सच ऑफेंस इज कमिटेड बाय हिम इन द कोर्स ऑफ हिज एम्प्लॉयमेंट, वो अपनी जो काम की जगह है उस टाइम पे ये सब कर रहा है। तो दोनों केस में आप लोग होली या पार्शली डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन एंड द सर्कमस्टेंसेस क्या करोगे, उसकी ग्रेच्युटी को आप फॉरफिट कर लोगे। Whether the service has not been terminated, मतलब मेरी जो सर्विस टर्मिनेट नहीं हुई है, इन तीनों ग्राउंड के अलावा किसी दूसरे रीजन से मेरी सर्विस टर्मिनेट हुई है, तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों यहाँ पे कि भाई एम्प्लॉयर जो है मेरी ग्रेच्युटी को विथहोल्ड नहीं कर पाएगा, उसको ग्रेच्युटी पे करनी ही पड़ेगी मेरी, अगर इन तीनों ग्राउंड के अलावा किसी और ग्राउंड पे मेरी सर्विस का टर्मिनेशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ इस क्वेश्चन देखते हैं, रमेश वाज ऑक्यूपाइंग सर्विस क्वार्टर्स ऑफ अ कंपनी एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट, ही डिड नॉट वैकेट द हाउस आफ्टर रिटायरमेंट, द कंपनी विथहेल्ड द पेमेंट ऑफ ग्रेच्युटी टू द रिटायर्ड एम्प्लॉय ऑन दिस ग्राउंड, कैन रमेश क्लेम द पेमेंट ऑफ ग्रेच्युटी एंड सक्सीड अगेंस्ट द एम्प्लॉयर? ग्रेच्युटी शैल बी फॉरफिटेड, यहाँ पे देखिए ग्रेच्युटी जो है आपकी, इसको हम लोग
ये जो ग्रेच्युटी है हमारी, इसको हम फॉरवर्ड करेंगे इफ द एम्प्लॉय सर्विसेज हैज बीन टर्मिनेटेड ऑन द ग्राउंड्स कवर्ड इन 4(6) ओनली। यानी जो ऊपर अभी हम लोग ने 3 पॉइंट्स डिस्कस किए थे, मॉरल टर्पिट्यूड, आपने डैमेज वगैरह कॉज किया है, आप ठीक से कुछ मतलब कंपनी को डिस्टर्ब करना चाह रहे हैं, तो वो सब चीजों में ग्रेच्युटी कैन नॉट बी फॉरवर्डेड ऑन एनी अदर ग्राउंड्स। हेंस ग्रेच्युटी कैन नॉट बी विथहोल्ड फॉर नॉन वेकेशन, यहाँ पे आपको विथहोल्ड नहीं कर पाएंगे फॉर नॉन वेकेशन ऑफ सर्विस क्वार्टर्स और हाउस बाय रिटायरिंग एम्प्लॉयज। Air India versus Authority under the Act 1999, CLA 34(66). Okay, तो यहाँ पे वो तीन clauses जो भी हम लोगों ने देखे हैं कि भाई आपने willful omission, negligence, आपके वजह से कोई damage हुआ है भाई हमारी company की property को, आपने कुछ disorderly conduct किया है, या फिर एक offence ऐसा जो आपके moral turpitude को commit करता है, तो उन cases में आपकी gratuity जो है wholly, partially या फिर जितना आपने damage cause किया है उसके हिसाब से दी जाएगी। अदरवाइज ऑन ऑल अदर केसेस हम लोग को ग्रेच्युटी जो है फुली पे करनी है, हम विथहेल्ड नहीं कर पाएंगे। सो ओके, नाउ लेट अस टॉक अबाउट क्वेश्चन नंबर 16। व्हेन द प्रिंसिपल एम्प्लॉयर लायबल टू प्रोवाइड फॉर वेलफेयर, हेल्थ एंड अदर फैसिलिटीज एंड पे वेजेस टू कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स अंडर द कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1972। यस, आपको हेल्थ केयर फैसिलिटीज, उसकी देख रेख करनी है आपको प्रॉपरली, तो कौन से वहाँ पे हम लोग को फैसिलिटीज है जो हम लोग एम्प्लॉयर होने की वजह से प्रोवाइड करते हैं? कैंटीन्स, that is section 16, restrooms section 17, other facilities section 18, first aid facilities that is section 19, and liability of the principal employer in certain cases, मतलब different cases है, special circumstances, उसके बारे में हम लोग section 20 में बात करते हैं। चलिए अभी देखेंगे distinguish between layoff and lockout। भाई बड़ा इंटरेस्टिंग सा डिस्टिंग्विश बिटवीन है, चलिए चेक करते हैं। अब ले ऑफ का मतलब क्या आता है भाई? फेलियर और रिफ्यूजल ऑन द पार्ट ऑफ द एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर की इनएबिलिटी है, ये यूजुअली आपके ट्रेड ट्रांजैक्शंस बिजनेस रिलेटेड होता है, जहां पे एम्प्लॉयर जो है हमारा वो किसी कारणवश एम्प्लॉय को ये नहीं बोल पा रहा कि अब आ जाइए काम करने के लिए, तो यहाँ पे शॉर्टेज ऑफ कोल, रॉ मटेरियल्स, पावर हो सकता है भाई, बहुत ज्यादा सामान है इसलिए एक हफ्ते का आप ऑफ ले लीजिए, ये बीच में काफी बार हुआ था बड़े बड़े कंपनीज में। देन ब्रेकडाउन ऑफ मशीनरी और नेचुरल कलामिटी और फॉर एनी अदर कनेक्टेड रीजन टू गिव एम्प्लॉयमेंट टू वर्कमैन हुज नेम इज बॉर्न ऑन द मस्टर रोल्स एंड हु हैज नॉट बीन ट्रेनिश्ड। ले ऑफ जो है वो हमारे उन एम्प्लॉयज के लिए है जहां पे हम लोग हमारे जो रजिस्टर में उनका नाम मेंशन है उनको अभी तक हम लोगों ने रिट्रेंच नहीं किया, यानी काम पे से निकाला नहीं है। लॉकआउट का मतलब होता है टेम्पररी क्लोजिंग, ये एक तरीके का बार्गेनिंग पावर है जो मैनेजमेंट जो है भाई हमारी वो हमारे वर्कर्स के ऊपर प्रेशर बनाने के लिए करती है। तो लॉकआउट मीन्स टेम्पररी क्लोजिंग ऑफ द प्लेस ऑफ एम्प्लॉयमेंट और द सस्पेंशन ऑफ वर्क और द रिफ्यूजल ऑफ एन एम्प्लॉयर टू कंटिन्यू टू एम्प्लॉय एनी नंबर ऑफ पर्सन्स एम्प्लॉयड बाय हिम। ले ऑफ का रीजन क्या है? ट्रेड रीजन की वजह से, भी बिजनेस में स्टॉक बहुत ज्यादा बना पड़ा है, बेचने के लिए कहाँ जाएंगे, फिर वेयर हाउसिंग कॉस्ट हर चीज इन्वॉल्व हो जाती है। देन नेक्स्ट इज लॉकआउट इज अ वेपन ऑफ कलेक्टिव बार्गेनिंग इन द हैंड्स ऑफ द एम्प्लॉयर। लॉकआउट जो है वो हमारी कलेक्टिव बार्गेनिंग का पावर है। कंटिन्यूटी ऑफ बिजनेस, इन ले ऑफ द बिजनेस कंटिन्यूस, हमारा जो बिजनेस है वो चलने वाला है, बट टेम्पररीली हम हमारे वर्कमेंट्स को काम पे नहीं बुला रहे हैं। इन लॉकआउट द प्लेस ऑफ द बिजनेस इज क्लोज डाउन फॉर द टाइमिंग, यहाँ पे हमारी क्लोजर हो गया बिजनेस की प्लेस का फॉर द टाइमिंग। वेजेस में वर्कमैन इज एंटाइटल्ड टू गेट स्पेसिफाइड वेजेस फॉर ले ऑफ पीरियड, उसको हमारी सैलरी वेजेस जो भी है सब मिलती है। इन लॉकआउट देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ एनी वेजेस और कॉम्पनसेशन, नो क्वेश्चन ऑफ एनी वेजेस और कॉम्पनसेशन बिकॉज अनजस्टिफाइड है या इलीगल है हमारा लॉकआउट, तो उसी समय हम लोग जो है पैसा और सैलरी वगैरह जो है देंगे, नहीं तो फिर कोई रीजन ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। द सर्विसेज ऑफ वर्कमैन एंगेज्ड ऑन अ कैजुअल बेसिस फॉर डूइंग अ पर्टिकुलर अर्जेंट वर्क वेर टर्मिनेटेड आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द सेड वर्क। बच्चा पार्टी इसमें ध्यान दीजिए कि हमारा काम हो चुका है इसीलिए इसके बाद में हम लोग क्या कर रहे हैं, कंप्लीशन के बाद में हम लोग उनका बंद कर दे रहे काम, उनको टर्मिनेट कर दे रहे। वर्कमैन सॉट कॉम्पनसेशन एज द टर्मिनेशन अमाउंटेड टू रिट्रेंचमेंट, विल दे सक्सीड? भाई सक्सीड तो नहीं होने वाले हैं। अकॉर्डिंग टू इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947, रिट्रेंचमेंट डू नॉट इंक्लूड टर्मिनेशन ऑफ सर्विस ऑफ द वर्कमैन एज रिजल्ट ऑफ नॉन रिन्यूअल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट। ये जो है क्वेश्चन में क्लियर हो जाता है कि ये मेरा टेम्पररी काम है, मैंने कुछ पर्टिकुलर पीस वर्क के लिए बुलाया था। Further, when persons are employed on a daily basis for specific work, यहाँ पे भी देखिए आपको दिख रहा है specific work, तो termination की वजह से retrenchment का तो सवाल ही नहीं होता है, तो casual employment है मेरी। Therefore, the termination of the service does not amount to retrenchment as per section 2, hence the workman will not succeed.
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं. द मैनेजमेंट ऑफ एन इंडस्ट्रियल एस्टैब्लिशमेंट डिक्लेयर्ड एन अनजस्टिफाइड लॉकआउट ड्यू टू इलीगल एंड अनजस्टिफाइड स्ट्राइक. अगर इलीगल और अनजस्टिफाइड स्ट्राइक है तो आपको तो पैसा देना पड़ेगा. लेटर ऑन व्हेन द स्ट्राइक वाज कॉल्ड ऑफ द मैनेजमेंट डिड नॉट पे द वेजेस फॉर द लॉकआउट पीरियड. इज द एक्शन ऑफ मैनेजमेंट जस्टिफाइड एंड लीगली टेनेबल. आई कैन टेल यू राइट अवे दैट द एक्शन ऑफ द मैनेजमेंट इज नॉट जस्टिफाइड नॉट लीगली टेनेबल. क्योंकि ये इलीगल लॉकआउट है तो यहाँ पे हम लोगों को हमारे जो वर्कमैन है उनको वेजेस देने ही पड़ेंगे. आई होप चैप्टर नंबर 17 इज प्रीटी क्लियर फॉर यू गाइस. फैक्ट्रीज वगैरह के बारे में हमने यहाँ पे काफी बात की है. चलिए एक जो नेक्स्ट लास्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है हमारा पार्ट बी का, दैट इज एनवायरमेंटल लॉज, उसके बारे में बात करते हैं. Considering the current climate change, considering the impact we businesses have on the economy, it is important to understand कि environment के प्रति भी हमारे कुछ ऑब्लिगेशन है और ऑब्लिगेशन को समझने के लिए हमारे पास में बहुत सारे लॉज है हमारे लिए उसमें फॉलो अप करने के लिए एक्ट्स है. तो चलिए उनका एक डिस्कशन करते हैं हम लोग. राइट अ शॉर्ट नोट ऑन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क फॉर एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन इन इंडिया. यहाँ पे हमने कुछ एक्ट्स के बारे में बात किया है जो हमें एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन करने में हेल्प करती है, गाइडेंस देती है, रूल्स एंड रेगुलेशन समझा देती है. एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट चलिए मार्क करिए 1986, एयर प्रिवेंशन एंड कंट्रोल ऑफ पोल्यूशन एक्ट 1981, वाटर प्रिवेंशन एंड कंट्रोल ऑफ पोल्यूशन एक्ट 1974, वाटर प्रिवेंशन ऑफ कंट्रोल ऑफ पोल्यूशन सेस एक्ट 1977, पब्लिक लायबिलिटी इंश्योरेंस एक्ट 1991, नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल एक्ट 2010, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002, हजार्डस वेस्ट दैट इज मैनेजमेंट हैंडलिंग एंड ट्रांसबाउंड्री मूवमेंट रूल्स 2008. ये कुछ एक्ट है जो हमारा जो ऑब्लिगेशन है हमने किस तरीके से एनवायरमेंट को हेल्प करना चाहिए वो उसके बारे में बताएगी. नेक्स्ट देखते हैं कि भाई अगर हमें एनवायरमेंटल एक्ट से एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 से अगर हम लोगों ने कोऑपरेट नहीं किया उससे रिलेटेड काम नहीं किया तो क्या होगा, हमें कौन से फाइन लग सकते हैं. भाई हम जेल में जा सकते हैं खाना खाने के लिए 5 सालों तक, या फिर हम लोगों को फाइन लग सकता है कॉन्ट्रावेंशन पे 1 लाख, या फिर दोनों चीजें हो सकती है. आप जेल में जाके खाना भी खाइए 5 सालों तक और 1 लाख रुपए का फाइन भी भरिए. एंड एडिशनल फाइन ऑफ ₹5,000 वुड आल्सो बी लेवेबल फॉर एवरी डे ऑफ कंटिन्यूइंग डिफॉल्ट. साथ ही साथ में वेयर सच कॉन्ट्रावेंशन कंटिन्यूज बियॉन्ड अ पीरियड ऑफ 1 ईयर देन इट शैल बी पनिशेबल विद इंप्रिजनमेंट अप टू 7 ईयर्स. लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे, राइट अ शॉर्ट नोट ऑन द एनवायरमेंटल ऑडिट. भाई एनवायरमेंटल ऑडिट बहुत जरूरी है. अगर आपकी कंपनी जो 31 मार्च को ईयर एंड करती है तो फाइनेंशियल ईयर एंड करती है तो आपको 15 मई तक के एनवायरमेंटल ऑडिट रिपोर्ट सबमिट कर देनी है. और साथ ही साथ में एनवायरमेंटल ऑडिट रिपोर्ट जो आपकी फॉर्म 5 में सबमिट की जाती है टू द कंसर्न स्टेट बोर्ड. और आप लोगों को अगर आपके बिजनेस के लिए एप्लीकेबल है एनवायरमेंटल ऑडिट करवाना तो आपको कंपलसरी है आपके एनवायरमेंटल ऑडिट रिपोर्ट समझाना और सॉरी उसको सबमिट करना. With this, we finish off part B of setting up of business entities and its closure. एक चीज ध्यान रखिएगा, हम लोगों ने यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से ये कॉन्सेप्ट सारे रिवाइज किए थ्रू क्वेश्चन आंसर बेसिस, बिकॉज एग्जाम में आपको आने वाले क्वेश्चन आंसर्स तो उनको किस तरीके से आंसर करना है, किस तरीके से स्ट्रेटेजिकली वहाँ पे वर्ड्स आपको चेक करने हैं, उठाने हैं, उसमें से आपका आंसर डेवलप करना है, वो आपको इसमें स्किल सीखने को मिली है. ऑल्सो पार्ट सी एंड पार्ट ए के वीडियोस ऑलरेडी लाइव है, वो वीडियोस को देखिए, अपना प्रिपरेशन और स्ट्रॉन्ग करवाइए एंड गोल एचजीपीए गोल एग्जेम्पशन पे फोकस करिए. ऑल्सो अगर आप ऐसे बहुत सारे ऑसम वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड क्लिक ऑन द बेल आइकन. थैंक यू सो मच गाइज़.